देखिए जिस रीड पे आपको साउंड आ रहा है उस रीड को आपको पहचानना है, वो कौन सा वाला रीड आपका साउंड कर रहा है ऑटोमेटिकली। तो अगर वो रीड ढूंढ ले आप, वो रीड अगर आप ढूंढ ले, या वो बांसुरी अगर आप ढूंढ ले, वो स्वर अगर आप ढूंढ ले, तो आपको एक काम करना है। क्या करना है? ऐसा एक पतला सा कुछ लेना है, एकदम शार्प, पतला सा को कुछ लेके, ये रहा आपका रीड, ठीक है जी। तो इस रीड के अंदर ये जो है इसको ऐसे अंदर घुसाना है, ठीक है ना। तो देखिए कैसे कर रहे हैं, ये रीड है, इसके अंदर ऐसे घुसा रहे हैं, घुसा के इसको बाहर फिर से निकाल दे रहे हैं। क्या होता है, इसके अंदर अगर कोई डास्ट जम जाता है तो ये ऑटोमेटिकली साउंड करता है, जो कि बहुत ही खराब सुनने को मिलता है, ठीक है जी। तो आपको क्या करना है, इसके अंदर ये डालना है, डाल के ऐसे इसको निकालना है, फिर इसको ऐसे साउंड सुन रहे हैं आप, ऐसे करना है। फिर ये रीड लेके ऐसे इसके अंदर छोटा करके, और इस साइड से भी छोटा करके, अगर आपको फिर ये करिए, इसको ऐसे थोड़ा सा नीचे करिए। करने के बाद देखिए कि ऐसे करने के बाद आपको ध्यान रखना है ये कहीं पे टच हो रहा है कि नहीं। मान लीजिए ये अंदर जा रहा है और इस साइड पे टच हो रहा है, तो आपको क्या करना है, तो इसको ऐसे अंदर घुसा के इसको थोड़ा सा बैंड करके उधर भेजना है, या उधर आप उधर टच करें तो आपको इस साइड से घुसाना है, इस साइड से घुसा के इसको ऐसे इस तरफ लाना है हल्का से, ठीक है ना। और ध्यान में रखना है बहुत ही मासूम चीज़ है, टूट ना जाए, तो ध्यान से कीजिए, ठीक हो जाएगा। ऐसे लाया, ठीक है ना। हो सकता है कि नीचे वाले पोर्शन में भी लग सकता है, तो नीचे वाले पोर्शन में थोड़ा घिस दीजिए, काट दीजिए नीचे वाला पोर्शन, ये पत्ती नहीं, ये जो स्टील है इसको थोड़ा काट दीजिए ऐसे, तो ये क्या होगा, ये ऑटोमेटिकली क्लियर हो जाएगा। क्लियर होने के बाद इसको ऐसे कर, ऐसे कीजिए, देखिएगा, और टच नहीं होगा। जब ये टच होना बंद हो जाएगा आपका साउंड होना भी बंद हो जाएगा। तो ठीक है, ऐसे आपको बाजिंग साउंड जो है वो बंद करना है, ठीक है ना। ये ऐसे, ये वाला ऐसे, और फिर ऐसे, ऐसे। हो सकता है थोड़ा बहुत ट्यून छूट जाए, पर काम बन जाएगा आपका, ठीक है जी। तो ऐसे कीजिए, हो जाएगा। अभी आप ये स्टॉपर देख रहे हैं, ठीक है ना, 9 स्टॉपर है, और ये स्टैंडिंग साउंड है। ये जो ब्रश का है ये 5 स्टैंडिंग अलग से साउंड करता है, ठीक है जी। और ये 3 खाली एयर निकालने के लिए होता है, बाकी ये वाला आप बंद कर दे रखें, ठीक है ना। तो ये 3 जो हैं, 3 सेट के लिए है। मान लीजिए चेंजर है, मान लीजिए ये चेंजर है, तो ये स्टील का नॉब, ये 3 काल खाली आपको निकालना है, और ये 3 सेट का है। एक दो बंद कर दें तो एक सेट बजेगा, ये बंद कर दे, हाँ, ये वाला जो है ये बंद कर दे तो सारा बंद हो जाता है। अभी एक एक करके निकालिए, ये एक सेट ओपन हुआ, ये दूसरा सेट ओपन हुआ, ये तीसरा सेट ओपन हुआ। तो आपको अंदर देखना है कौन सा सेट आपको साउंड दे रहा है, फिर आपको तय करना है। इधर देखिए, ये जो चाबीज हैं, ठीक है ना, ये चाबीज आपको ठीक करना है। कैसे करेंगे, ये स्वर जो है, स्वर को ठीक करना है। तो कैसे पहचानेंगे चाबी को, मान लीजिए ये इस वाले में साउंड हो रहा है, तो आपको गिनना है 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13, ये 13 नंबर आके साउंड कर रहा है, ठीक है जी। तो आपको अंदर जाना है और 13 नंबर रीड का सेट देखना है, ठीक है ना। और उसके पहले देखना है ये कौन से वाले में साउंड हो रहा है, पहले वाले में, दूसरे वाले में, तीसरे वाले में। अगर पहले वाले में साउंड हो रहा है तो पहले वाला रीड ओपन करके इस वाले को वैसा ही सेम तरह के कीजिए, आपका काम बन जाएगा। अगर ना हो तो मुझे फ़ोन कीजिए, 8961280407, इंडियन नंबर, ठीक है जी।
मैं शायद आपका प्रॉब्लम जो है वो काफ़ी हद तक सॉल्व कर पाया हूँ। अगर ना हो तो मुझे ज़रूर नॉक कीजिए। थैंक यू, शुक्रिया, धन्यवाद।